Welcome to the classes of RayAcademy. We are studying bookkeeping, double entry bookkeeping or financial accounting for standard 11, and we are doing basis of accounting. Or basis of accounting mein there are 7 questions 1 to 7. Maine ek hi video mein sare samjhaunga. Aur aap logon ka we are doing short answer type questions answers. These are short answer type questions and we have given the answer below. This is answer 1. So question 1 padhe. Discuss the cash and accrual basis of accounting. Aap cash basis of accounting aur accrual basis of accounting ke beech mein discuss kare. Discuss kijiye. To cash basis of accounting kya hota hai aur accrual basis of accounting kya hota hai. Cash basis of accounting is a system. It is a system in which transactions are recorded when cash is received. Jab paise milta hai ya hum pay karte hain tabhi isko accounts mein record karte hain. And revenue is recognized. Revenue is recognized. Sell yani kamai tabhi recognized hota hai. On receipt of cash, एक बार पैसे receive करते हैं, तब इसको recognize करते हैं. Expenses are recorded as incurred when they have been paid. Expenses are recorded as incurred when they have been paid. जब वो पैसे देते हैं, तभी हम record करते हैं cash basis में कि expenses हमने pay कर दिया और हो गया. The difference between the total income and total expenses represents profit or loss of a business for the accounting period. The receipt or total receipt or payment, total income or expenses ka difference hamara profit ke hisab se pata chalta hai. Thus, when cash basis of accounting is followed, outstanding liabilities, expenses, prepaid expenses, and income received in advance, जो कि कमाई advance में हमने ले लिया, और accrued income, जो income कमा लिया, are not considered. ये सब हम consider करते नहीं. Cash pay करेंगे, हमारा खर्चा हुआ. Cash receive करेंगे, हमारा income हुआ. This cash means cash and bank both. और cash basis of accounting में outstanding and prepaid expenses, income received in advance or accrued income, इसको हम consider करते नहीं है. Then accrual basis of accounting. Under accrual basis of accounting, income is recorded as income when it is earned or accrued. Income तभी हम consider करेंगे जिस time ये कमाई हो रखा है या accrue हो रखा है. Similarly, if an expense has been incurred but payment has not been made, अगर खर्चा हमने किया है, expense has been incurred but payment has not been made, payment नहीं किया, खर्चा कर लिया, payment नहीं किया, it will be recorded as an expense. उस time भी इसको एक expense के हिसाब से record करेंगे. Our accrual basis of accounting is based on the concept of realization and expiration. Is accrual basis iska concept hota hai realization and expiration, and follows two basic principles of accounting. Accounting ka do basic principle follow karta hai. Accrual basis of accounting is, for example, revenue recognition and matching principle. दो प्रिंसिपल पे चलता है. अंडर दिस मेथड नेट इनकम फॉर द पीरियड इज द रिजल्ट ऑफ अ मैचिंग रेवेन्यू रियलाइज्ड इन द पीरियड एंड कॉस्ट इनकर्ड. मैचिंग रेवेन्यू जो रेवेन्यू इस पीरियड को बिलोंग करता है इरेस्पेक्टिव ऑफ कैश रिसीट्स एंड कॉस्ट इनकर्ड इरेस्पेक्टिव ऑफ अमाउंट पेड वेदर पेड आर नॉट. चाहे पैसे दिया गया है या नहीं बट ये मर्केंटाइल बेसिस में चलता है. The difference between the total income and total expenses is the profit or loss for the period.
ये जो दोनों का डिफरेंस होता है रिसीट्स मतलब टोटल इनकम से टोटल एक्सपेंसेस यानी माइनस करने का जो आता है, अगर प्लस में आया पॉजिटिव में तो प्रॉफिट और नेगेटिव में आया तो लॉस। देन कम्स योर सेकेंड क्वेश्चन। द सेकेंड क्वेश्चन इज राइट डाउन एनी थ्री डिफरेंसेस बिटवीन कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग एंड एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग और एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग का कोई भी दो डिफरेंस बताइए। हम कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग और एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के बीच में डिफरेंस निकालेंगे। द फॉलोइंग आर एनी थ्री डिफरेंसेस, तीन ही निकालना है, थ्री डिफरेंसेस बिटवीन कैश बेसिस एंड एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। तो तीन कॉलम बना देंगे, एक बेसिस का, एक एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग एंड एक कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। सबसे पहले होता है एक्सेप्टेबिलिटी। एक्सेप्टेबिलिटी होता है, इसको कैसे एक्सेप्ट होता है, एक्रुअल बेसिस में इट इज मोर एक्सेप्टेबल, इट इज मोर एक्सेप्टेबल इन द बिजनेस एंड इट रिवील्स करेक्ट इनकम, इट रिवील्स करेक्ट एक्चुअल इनकम क्या है पता चल जाता है। एंड एक्सपेंसेस एक्चुअल रिवेल्स करेक्ट इनकम एंड एक्सपेंसेस बिसाइड्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज। एसेट्स एंड लाइबिलिटीज के बारे में बताता रहता है कि इसका वैल्यू क्या है, और इनकम भी करेक्ट इनकम बताता है। कैश बेसिस में होता है इट इज नॉट एक्सेप्टेबल, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल इन बिजनेस एट इज डज नॉट रिवेल द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन। डज नॉट रिवेल, ये देता नहीं है, जितना इंफॉर्मेशन चाहिए उतना इंफॉर्मेशन ये सिस्टम देता नहीं है कैश बेसिस में। तो एक्रुअल बेसिस इज मोर एक्सेप्टेबल एंड कैश बेसिस इज लेस एक्सेप्टेबल एंड एक्रुअल बेसिस रिवेल्स मोर इंफॉर्मेशन एंड करेक्ट इंफॉर्मेशन एंड कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग डज नॉट प्रोवाइड और डज नॉट रिवेल द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन। रिलायबिलिटी, विश्वास करना, कितने लोग रिलाय कर सकते हैं इसके ऊपर। इट इज मोर रिलायबल, मोर रिलायबल आज इट इज रिकॉर्ड्स बोथ यानी एक्रुअल बेसिस रिकॉर्ड बोथ कैश एंड क्रेडिट ट्रांजेक्शन, ये दोनों रिकॉर्ड करता है कैश एंड क्रेडिट ट्रांजेक्शन एंड दस रिवेल्स करेक्ट प्रॉफिट। तो इसने करेक्ट प्रॉफिट बताता है, करेक्ट प्रॉफिट और लॉस बताता है, और इसके अलावा भी एसेट और लाइबिलिटीज का वैल्यू भी बताता है। और इन केस ऑफ कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग द रिलायबिलिटी इज नॉट देयर, इट इज लेस रिलायबल, ये कम रिलायबल होता है। आज इट रिकॉर्ड्स ओनली कैश ट्रांजैक्शंस, खाली ओनली कैश ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करता है एंड एज ए रिजल्ट डज नॉट रिवील करेक्ट प्रॉफिट और लॉस, डज नॉट रिवील नहीं बताता, डज नॉट रिवील करेक्ट प्रॉफिट और लॉस एंड ऑल्सो असेट्स एंड लाइबिलिटीज। करेक्ट प्रॉफिट लॉस बताता नहीं और एसेट और लायबिलिटी को भी नहीं बताता। देन थर्ड होता है सूटेबिलिटी। सूटेबिलिटी होता है सूटेबिलिटी, ये किस किस बिजनेस को ये सूट करता है। तो सूटेबिलिटी में ये थर्ड में आया, इट इज सूटेबल फॉर बिजनेस, इट इज सूटेबल फॉर बिजनेस आज इट रिक्वायर्स इंफॉर्मेशन दैट इज कॉम्प्लेक्स। बिजनेस को चाहिए कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन और ये कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन देता है, जैसे कैश ट्रांजैक्शन, क्रेडिट ट्रांजैक्शन, प्रीपेड एक्सपेंसेस, अक्रूड इनकम सारे। इट कैन बी मेड अवेलेबल बाय दिस मेथड ऑफ अकाउंटिंग, ये जो कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन इस अकाउंटिंग मेथड में अवेलेबल हो सकता है। देन कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में इट इज सूटेबल फॉर नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, ये खाली एनपीओ, सुटेबल फॉर एनपीओ नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए सुटेबल होता है। और प्रोफेशनल सच एज कॉस्ट अकाउंटेंट्स, डॉक्टर्स एटसेट्रा, सिंस दे रिक्वायर इंफॉर्मेशन रिक्वायर कंपेरेटिवली लेस इंफॉर्मेशन, उनको कम इंफॉर्मेशन चाहिए, उसमें उनका बिजनेस चल जाता है तो उनका प्रैक्टिस चल जाता है। तो इट इज सुटेबल फॉर एनपीओज एंड प्रोफेशनल्स, ये नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है जो सेवा करते हैं, और जो प्रोफेशनल्स होते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, कॉस्ट अकाउंटेंट्स, डॉक्टर्स, आर्किटेक्ट्स, ये सब इन लोगों के लिए बेटर होता है। देन कम्स योर थर्ड क्वेश्चन। क्वेश्चन होता है आंसर थ्री, क्वेश्चन थ्री,
What is meant by accrual basis of accounting? Give two examples, two advantages of accrual basis of accounting. Accrual basis of accounting क्या है? उसका दो advantages बताओ. तो accrual basis of accounting. तो इसका दो advantages हम बताएंगे. तो accrual basis of accounting. Under accrual basis of accounting, income is recorded as income. When it is earned or accrued, जब उसको कमा लेते हैं या accrue करते हैं तब उसको income recognize करते हैं. Similarly, an expense has been incurred, but payment has not been made, it will be recorded as an expense. उसको भी खर्चा के हिसाब से लिखेंगे. खर्चा करा लिया, मालिक को बुलाया, काम करा लिया, बोला कि payment परसों. ये this will be recorded as an expenditure. खर्चे के हिसाब से लिखेंगे. Accrual basis of accounting is based on the concept of realization and expiration. Accrual basis of accounting is based on the concept of realization and expiration. This is your accrual basis. ये कौन सी concept के ऊपर based है? This is based on concept of realization and expiration and follows two basic accounting principles. एक होता है दो बेसिक प्रिंसिपल्स के हिसाब से चलता है, दैट इज रेवेन्यू रिकॉग्निशन एंड मैचिंग प्रिंसिपल. ये दोनों प्रिंसिपल पे ये चलता है. अंडर दिस मेथड नेट इनकम फॉर द पीरियड इज द रिजल्ट ऑफ अ मैचिंग रेवेन्यूज रियलाइज्ड इन द पीरियड एंड कॉस्ट इनकर्ड. एक पर्टिकुलर पीरियड का नेट रेवेन्यू तभी हम कंसिडर करेंगे उसका अगर उस पीरियड का मैचिंग रेवेन्यू के साथ उसी पीरियड का जितना खर्चा इनकर कर रखें उसको हिसाब लगाएंगे. वेदर पेड और नॉट, चाहे आप पे करो या ना करो, बट यू हैव टू टेक इनटू अकाउंट द इनकम एंड एक्सपेंडिचर रिलेटिंग टू दैट पीरियड. ये होता है एक्रुअल बेसिस का. द डिफरेंस बिटवीन टोटल इनकम एंड टोटल एक्सपेंसेस इनकर्ड इज द प्रॉफिट और लॉस फॉर द पीरियड. तो जितना खर्चा किया गया है या इनकम मिला है उसको हम कंसीडर करते हैं और वही हमारा उस पीरियड का इनकम होता है. द फॉलोइंग थ्री एडवांटेजेस ऑफ एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग आर, ये तीनों एडवांटेजेस मैं बता रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है. वन, इट इज मोर साइंटिफिक, इट इज मोर साइंटिफिक कंपेयर टू कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग एंड इज प्रिफर्ड बाय अकाउंटेंट्स. तो ये मोर साइंटिफिक मेथड है कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग से, तो इसीलिए अकाउंटेंट्स इसको ज्यादा प्रीफर करते हैं, इसी तरीके में देखते हैं. तो बेसिस सेकंड पॉइंट होता है द बेसिस डिस्क्लोजेस करेक्ट प्रॉफिट, डिस्क्लोज कर देता है करेक्ट प्रॉफिट और लॉस फॉर ए पर्टिकुलर पीरियड एंड ऑल्सो एग्जिबिट्स ट्रू फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द बिजनेस ऑन ए पर्टिकुलर डे. जो दिखाता है वो बैलेंस शीट दिखाता है. बैलेंस शीट में एसेट लाइबिलिटीज का ट्रू फाइनेंशियल पोजिशन दिखाता है एंड इट डिस्क्लोजेस करेक्ट प्रॉफिट और लॉस, वो भी दिखाता है. देन इट एग्जिबिट्स ट्रू व्यू ऑफ द बिजनेस, जो एसेट का वैल्यू लाइबिलिटी का वैल्यू करेक्टली दिखाता है और वो करेक्ट प्रॉफिट भी डिस्क्लोज करता है. थर्ड होता है इट रिफ्लेक्ट्स ट्रू प्रॉफिट और लॉस ड्यूरिंग द अकाउंटिंग पीरियड. ये ट्रू प्रॉफिट और लॉस डिस्क्लोज करता है. इट रिफ्लेक्ट्स ट्रू प्रॉफिट और लॉस, एक्चुअल प्रॉफिट और लॉस कितना हुआ है अकाउंटिंग पीरियड में. देयरफॉर हैज वाइड एक्सेप्टेबिलिटी, इसीलिए ये जो एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, यू कैन से मर्केंटाइल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, हैज वाइड एक्सेप्टेबिलिटी, उसको सारे ऑलमोस्ट फॉलो करते हैं. दिस सिस्टम इज फॉलोड बाई मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल फार्म्स, ऑलमोस्ट सारे फॉलो करते हैं. देन कम्स योर क्वेश्चन फोर, व्हाट इज मेंट बाय कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, गिव टू डिसएडवांटेजेस ऑफ अ कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग. एक तो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग आप बताओ क्या है, व्हाट इज द मीनिंग, और इसका दो डिसएडवांटेजेस भी बताओ. तो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग इज ए सिस्टम इन व्हिच ट्रांजैक्शंस आर रिकॉर्डेड
when cash is received or paid. Cash basis of accounting में transactions are recorded. Transaction तभी लिखते हैं when cash is received. पैसे अगर receive होता है और pay करते हैं तभी इसको book में ले record करते हैं, नहीं तो otherwise record करते नहीं. Revenue is recognized on receipt of cash. Revenue को तभी recognize करते हैं जब पैसे मिलता है, तब सोचते हैं कि सेल हुआ है. Expenses are recorded. Expense को तभी record करते हैं आज incurred when उसको हम बोलते हैं कि खर्चा हो गया. When they have been paid, जब उनका payment हो गया तब they have been paid. जब उनका payment होता है खर्चा का तभी हम उसको record करते हैं. The difference between total incomes and total expenses, you can say better word. The difference between total receipts and total payments represent profit or loss of a business. इसको total income और total expenses मत बोलो. Please tell total receipts and total payments. जब जितने cash मिला और जितने cash हमने pay कर दिया, वो difference होता है either profit or loss for the accounting period. Thus, when cash basis of accounting is followed, outstanding and prepaid expenses, income received in advance on or accrued income are not recorded. इसको लिखते नहीं. Accrued incomes are not considered. इसको consider करते नहीं. The following two disadvantages of cash basis of accounting are, दो डिसएडवांटेज होता है. इट डज नॉट फॉलो द मैचिंग प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग. जो ये अकाउंटिंग का मैचिंग प्रिंसिपल फॉलो नहीं करता, जो मतलब एक पर्टिकुलर पीरियड का रेवेन्यू के साथ उसी पर्टिकुलर पीरियड को एक्सपेंसेस को फॉलो नहीं करता, क्योंकि पर्टिकुलर पीरियड का इनकम से पर्टिकुलर पीरियड का एक्सपेंसेस माइनस करने में करेक्ट प्रॉफिट आएगा. दिस इज कॉल्ड मैचिंग प्रिंसिपल, जो कि कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग फॉलो नहीं करता. देन सेकंड होता है, दिस सिस्टम डज नॉट डिस्टिंग्विश बिटवीन कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स. ये सिस्टम में कैपिटल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, डज नॉट डिस्टिंग्विश, ये डिफरेंशिएट नहीं करता कैपिटल और रेवेन्यू. खर्चा क्या है, बिल्डिंग खरीदा ये होता है कैपिटल एक्सपेंसेस, उसको पेंट करवाया ये होता है रेवेन्यू एक्सपेंसेस. ये दोनों में डिस्टिंक्शन नहीं करता. As a result, there is no consistency in profit over 2 years. दो लगातार 2 साल के अंदर एक बार बिल्डिंग खरीद लिया और 80 लाख रुपए खर्चा डाल दिया पेमेंट में, अगले साल खाली पेंट कराया 8,000 रुपए डाला, तो प्रॉफिट में ह्यूज डिफरेंस होगा. एक साल का प्रॉफिट के साथ दूसरे साल का प्रॉफिट या लॉस के साथ कोई रिलेवेंट कंपेरिजन नहीं हो सकता. So this is the cash basis of accounting and these are two disadvantages. Then हम लोग fifth question करेंगे, question पढ़ते हैं. During the financial year of the second year, Mohan had cash sales of 90,000 and credit sale of 60,000. His expenses for the year were 70,000, out of which 30,000 is still to be paid. और इसको पे करना है. फाइंड आउट मोहन्स इनकम फॉर 2018-19 फॉलोइंग कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग. कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में निकालो. तो आंसर 5, मोहन्स इनकम फॉर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर फॉलोइंग फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का दोनों का मतलब इसमें लिखा है. सपोज 2012-13, 2018-19, 2020-21 ऐसे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर फॉलोइंग कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग. तो कैश सेल माइनस एक्सपेंसेस पेड इन कैश वो लेंगे हम. तो इस क्वेश्चन में दे रखा है कि कैश सेल 90,000, क्रेडिट सेल 60,000. हम क्रेडिट सेल को कंसीडर ही नहीं करते, तो हम खाली कैश सेल 90,000 लिया और एक्सपेंसेस पेड इन कैश उसको कंसीडर करेंगे. क्वेश्चन पढ़ो. हिज एक्सपेंसेस फॉर द ईयर वेयर 70,000, आउट ऑफ विच 30,000 इज स्टिल टू बी पेड. तो 70,000 से 30,000 स्टिल टू बी पेड, तो यानी एक्चुअली पे कितने कर दिया, 40,000 कर दिया. तो 90,000 से 40,000 माइनस करोगे देन यू विल बी गेटिंग 50,000
which is Mohan's income for the this financial year. 50,000 is the answer. So question number chhota. Taking the figure given in question 5, find out the net income according to accrual basis of accounting. We upper wala question ko lekar 5 number ko accrual basis of accounting yani mercantile basis of accounting mein answer nikalo. Income to likhenge Mohan's income for first year second year yani 2022-23 yahan pe 2018-19 2015-16 first year second year following accrual basis of accounting bolte isme cash basis na karke accrual basis karo to accrual basis ka hota hai total sales minus total expenses whether paid or not to ye total sale ko hum todenge to it will be cash sale plus credit sale aur total expenses question mein direct de rakha hai uske andar cash cash payments and outstanding expenses dono hai to now टोटल कैश होता है 90,000 और क्रेडिट सेल होता है 60,000 90 और 60 होता है 1.5 लाख माइनस टोटल एक्सपेंसेस होता है 70,000 टोटल एक्सपेंसेस बोल रहा है कि उससे 30,000 पेमेंट नहीं किया बट वो 70,000 के अंदर इंक्लूडेड है नाउ 1.5 लाख माइनस 70,000 यू कैन से 1.5 लाख माइनस 70,000 इज इक्वल टू 80,000 व्हिच इज योर करेक्ट आंसर एंड ये 80,000 आपके मर्केंटाइल बेसिस पे प्रॉफिट हो रहा है कैश बेसिस प्रॉफिट हो रहा है 50,000 सेम थिंग देखो 50,000 कैश बेसिस में प्रॉफिट हो रहा है उसी को बेसिस में 80,000 पे प्रॉफिट डिफरेंस नाउ क्वेश्चन 7 द लास्ट वन द क्वेश्चन 7 आप लोग अच्छी तरह पढ़ो मेरा वही कांसेप्ट आज भी अप्लाई करता है व्हेन ए प्रॉब्लम इज वेल अंडरस्टूड इट इज हाफ सॉल्वड इसका मतलब है अगर आप कोई भी क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए तो आपके आधा सलूशन हो गया बाकी थोड़ा बहुत मुशक्कत के बाद आंसर आ जाएगा विजय ए कंसल्टेंट दिस इज द क्वेश्चन ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर इट इज गिवन अर्न रुपीज 4 लाख आउट ऑफ व्हिच ही रिसीव्ड 3,50,000 ही इनकर्ड एन एक्सपेंसेस ऑफ 7,50,000 out of which 40,000 are outstanding. He also received consultancy fees relating to the previous year, pichle saal ka 45,000 and also paid rupees 20,000 expenses of last year. Pichle saal ka kharcha bhi 20,000 diya. You are required to determine his income for the year if A. 1. He follows cash basis of accounting. 2. He follows accrual basis of accounting. So this is answer 7. Vijay's income for the current year. This is first year, second year. Matlab 2015-16, 2018-20, 2018-19, 2010-11. This is first year, second year. If A part. If he follows cash basis of accounting. If he follows cash basis of accounting. So usme current year's consultancy. Iska formula yahi hoga. Ki maine iska ek formula bana diya. मतलब एक्चुअली जो कैश रिसीव हुआ है और एक्चुअली जो कैश पे हुआ है वेदर रिलेट्स टू करेंट ईयर लास्ट ईयर फर्स्ट ईयर प्रीवियस ईयर और सब कुछ खाली पैसे लेन देन पे प्रॉफिट होगा अर्निंग हम हिसाब करेंगे तो करेंट ईयर्स कंसल्टेंसी रिसीव्ड प्लस लास्ट ईयर्स कंसल्टेंसी रिसीव्ड माइनस करेंट ईयर्स एक्सपेंसेस पेड माइनस लास्ट ईयर्स एक्सपेंसेस पेड तो इंग्लिश इसके अंदर हुआ received current year ka last year ka aane wale saal ka received kharcha paid is saal ka aage wale saal ka pichle saal ka previous year forthcoming year future year kuch bhi ho to jab received or paid see the english received or paid to value dalo book mein de rakha hai ye hota hai actually received aur ye actually paid to hamara कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में इनकम हो गया 2,45,000 सेकेंड पार्ट बोलता है इफ ही फॉलोज एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग अगर एक्रुअल बेसिस फॉलो करता है तो मैंने एक फॉर्मूला बनाया करेंट ईयर्स कंसल्टेंसी ड्यू माइनस करेंट ईयर्स एक्सपेंसेस ड्यू इसी साल का ड्यू 4 लाख लिखा है ड्यू
out of his store, he incurred an expense of 1,70,000 in the current year. Incurred कर लिया, आपने आइसक्रीम खा लिया, आपने आइसक्रीम खा लिया और पैसे नहीं दिया, बोला कि कल ले लेना, तो आज के लिए वो expenses incurred है, payment नहीं हुआ है, तो that is current year's consultancy due minus current year's expenses due, that is rupees 4 lakh minus 1,70,000, which is equal to rupees 2,30,000. यहाँ पे English हुआ due और यहाँ पे भी English हुआ due, ये भी due है वो भी due है और ऊपर वाले है paid. तो accrual basis of accounting में what is to be done, ये due वाला हिसाब देखते हैं, ये due है, payment नहीं हुआ, चाहे payment हो ना हो वो ड्यू में चलता है और इसी एक्सपेंसेस का भी ये ड्यू का हो ना हो खाली ड्यू बेसिस पे लेते हैं, पेमेंट का हिसाब लेते नहीं है. तो दिस इज ऑल, ये ड्यू होता है और जो मर्कट जो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में ये होता है रिसीव्ड, वेदर मतलब आपको पैसे रिसीव होगा तब आपके इनकम होगा और ये खाली रिसीट बेसिस में होता है और चाहे एक्सपेंसेस इनकर हो ना हो, इनकम आर ना हो, ये होता है पेड बेसिस. मैंने सारे को बॉक्स बना दिया, आई हैव मेड रेक्टेंगुलर बॉक्सेस. तो कैश बेसिस में पेड में होता है और इसमें रिसीट बेसिस में होता है. दिस इज ऑल अबाउट योर आंसर. आई होप आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आया. तो अच्छी तरह अगर समझ में आया तो आप मेरे वीडियोज को प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए और मजे से पढ़ते रहिए. कीप ऑन स्टडी.